किसने पादा? आपने कब पादा? अरे पाद की वजह से हम इधर फंस गए। ये पिछवाड़ा इधर है, आप इधर जाना चाहिए और तुम लोग इधर रहे हो। चलिए शुरू करते हैं। ए रंजना, यार तुम इतना लंबा लंबा पाद रही हो, सुरीला सुरीला क्यों पाद रही हो यार ऐसे करके? क्या फरर आवाज आ रही है तुम्हारे पादने की यार जी। कोई यार एक चीज बात बताओ, क्यों पाद रही हो तुम इतना यार? किसने पादा? किसने पादा? हमने 2 पाद सुने तुम्हारे, तब तुमको उठाया है यार। टट्टी लग रही तो टट्टी करे आओ ना यार। क्यों जिंदगी झंड करने पे तुली हो यार? है इन पे अनलिमिटेड पावर है इन पे। पावर? हाँ पागल हो गया, मैंने कहा किया है 2050 में आ गए। देखो, मैंने तुम्हें इसलिए जगाया है, पहली बात तो आज बाहर का खा गया मैंने, पता है इसीलिए मैं बाहर के ऑयल का नहीं खाता, इसीलिए डुग्गू और मैंने पिज्जा खाया था। हाँ तो मैं क्या खाना था? छोले भटूरे। छोले भटूरे से पेट नहीं भरा तो भी तुम छोले कुलचे खा रही हो, पर तुम पादती हो यार। पॉटी करे आओ सही। ये सब इनके छोले की वजह से हो रहा है। मैंने नहीं पादा, ये सब इनकी झूठ नहीं बोलूंगी, मैंने नहीं पादा, और ना मेरे पेट में कोई परेशानी हो रही है। ठीक है, ये अपने सब आप छोले की वजह से हुआ। सो जाओ। ये सब इनके छोले की वजह से हुआ है। कुछ करा नहीं है, वैसे ही इल्जाम लगा रहे दोनों की दोनों मेरे पर। हाँ तुम्हारे कान आधा पादा कर लो, खुद ही पता पड़ जाएगी किसने पादा। आधा पादा किसने पादा? तुमने पादा। आधा पादा किसने पादा? ऐसा नहीं है, ठीक है ना? तुम कर लो अपने। आधा पादा किसने पादा? इसने पादा। मैंने नहीं पता। अरे यार, आधा पादा किसने पादा? ऐसे थोड़ी ना होता, किसने इतना लंबा ऐसे ही तुम कर रही थी। आधा पादा पूरा कर दिया, जब आधा पादा आया तो आधा शब्द मेरे पे बोला, आधा शब्द डुग्गू पे बोला। ठीक है, आधा पादा किसने पादा? आधा पादा तेरी डोगरी ने पादा। आधा पादा तेरी डोगरी ने पादा। तेरे पापा ने पादा। यार A few moments later. बात क्यों रही हो? कहाँ पादा मैंने? हाँ जैसे हमारे कान से फालतू पे चल ले। मैंने नहीं पादा बेटा। पादा है ना बेटा, मैंने नहीं पादा। क्या चल रहा है? अब क्या हो गया? अब पादे में की क्या हो गया भाई? अब क्या हो गया? तुम्हारे से पादा है यार। मैंने नहीं किया ना भाई। काहे तुम हमारी जिंदगी को अभिशाप बना रही हो? क्यों? शराब देना है तो वैसे ही दे दो यार। मैंने ना पादा। ये पाद कूद के छोटे मोटे शराब क्यों दे रही हो? है अरे मैंने नहीं किया भैया, बोल तो रही हो। बदबू आ रही है। अनलिमिटेड पाद की पावर है इन पे, है ना? क्या इनको मम्मी बोलने में मेरे को समझ में शर्म आती है। देख लो, उसको मम्मी बोलने में शर्म आती है मुझे। मैंने पादा नहीं फिर भी। पता है डुग्गू, जब मैंने 4 व्हीलर नहीं ली थी ना, तो अगर ऐसे बाहर कुछ खिलाता था ना, जब मेरे पास बाइक थी, तब मैं बाइक पे सीधे जैसे ही कुछ खिलाता था सीधे बाइक पे बिठा के इसको सीधे घर लेके आता था। जैसे ही बाहर कुछ खाती थी ना, वैसे ही भौं, वैसे ही भौं भौं भौं। अच्छा अच्छा मुझे तो नहीं बोल रहे फालतू में। अच्छा, कितनी बार मोटरसाइकिल के पीछे आते हुए लोग बेहोश नहीं हो जाते थे? पादती थी। बेहोश तो हो जाती थी ना मेरे पास से। तो इनको क्या पाद की बीमारी है क्या? आंधी आ जाती थी। पाद की बीमारी क्या? मुझे तो लगता है कोरोना वायरस भी इसी के पाद की वजह से आया होगा। कोरोना वायरस भी इनकी वजह से आया। ज्यादा मत बोलो, ठीक है ना? मैंने नहीं किया, बोली तो मत करनी, तुम लोग झूठे इल्जाम लगा रहे मेरे पर। ठीक है, सो जा। और जितने भी वायरस आएंगे ना, वो आपकी वजह से ही आएंगे। अरे पादा, मुझे पता नहीं। हाँ ठीक है, सुन दे अब। ये पादती भी है पर रोगे भी दिखाती है। खुद पाद रहे होंगे, नाम मेरा लगा देंगे। वाह,
तो फिर जगना, फिर पता कर, देख किसने पादा। हाँ बस मैं यही पता करूं, देखो सबको पिछवाड़े से कि किसके पाद निकल रहा है। बदतमीज। आवाज सुन के भी तो पता चल जाता है ना। दवा कान लगा के बैठू तुम्हारे हम पिछवाड़े। दोनों को तेरी तरफ से आवाज आ रही है, हम क्या करें। अच्छा अभी देखती हूँ कहाँ से आवाज आती है। मैं जगी हुई हूँ, ठीक है, सोऊंगी नहीं मैं। मेरी तकिया भी ले ली मोटे ने। 5 minutes later. रंजना, क्यों रही हो? नहीं यार सच बता रही, कसम से बता रही, तुम दोनों कुछ चाहोगे ना तो बता रही, दोनों को पड़ जाएंगे। तुम्हारी मम्मी की कसम खा रहा हूँ, सही बता रहा हूँ, तुम पास रही हो तो। हाँ यार मेरी मम्मी की कसम खा रहे हो, झूठ है। सही में तुम बहुत ही ज्यादा पास हो। तुम्हारी मम्मी सो। एक बात बता, अगर मैंने पाता तो मुझे पता नहीं तो बताना। हम आपके पास से ऊपर पहुंचेंगे नरक या स्वर्ग। पादली में आदमी थोड़ी मेहनत लगती है ना, लगती है तो मैंने मेहनत करी नहीं तो पादली निकले तो कहाँ से आया ही नहीं। मुझे मैं बता रहा हूँ रंजा, देखो तुम्हारी कसम बता रहा हूँ, इतनी जिंदगी झंडा मत करो कि तुम कोई जज भी हो कहे कि भाई साहब ये आदमी अपनी बीवी से इसलिए तलाक ले रहा है क्योंकि इसकी बीवी पादती बहुत है। मतलब तुम मुझसे तलाक लोगे अगर मैं पादली और तो क्या करूं, ले लोगे? क्या करूं तो दूसरे कमरे में सो जाओ, बताओ। सुनो सुनो, हम आपके पास से ही ऊपर पहुंचेंगे नरक या स्वर्ग। और नाम कितनी गंदी बातें करते हैं ना यार। पाद की बदबू से मरेंगे तो स्वर्ग तो जावे तो नहीं, नरक में ही जाएंगे। नहीं यार हे भगवान, हनुमान जी 4 लड्डू चढ़ाऊंगा प्लीज। मैं कितनी बार बोलूं तुम लोगों को शर्म नहीं आ रही है? मैंने नहीं पादा। मेरी कसम सुनो। हर सुंदर औरत, सुन ले पहले तू, हर सुंदर औरत कभी भी ये 2 चीज नहीं बताती, ना तो उम्र बताती और ना ये मानने को मजबूर होती कि मैंने पादा है। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। ये असलियत है जिंदगी की। हमें पादा और पाद रहे हैं। हाँ हम पा देंगे। तुम बस। लोग को शरीफता से बोले कोई बात समझ जाओ। नहीं आती है। टट्टी करके जाओ। क्यों यार तुम्हारे कहने से चली गए? जब आई नहीं थी तैसे चली गए। अब की बार पादा हम जाएंगे बाहर दूसरे कमरे पे सोने। सो जा, सो जा, सो जा। तुमने झूठा नाम लगाया, झूठे नाम लगा तो मैंने झूठ कह दिया ना। हाँ ठीक है मैंने करा तो फिर कह रहे अपने पोटी ले लिया। ये कौन सी नाइंसाफी? सो जा, 1 बज रहे, ज्यादा बज रहे। अरे जल्दी ना सोने देना, जीने देना। सो जा। कसम में खिलवाना तो क्रॉस कर लेती है जिससे कसम झूठी ना हो। 20 minutes later. तुम लोग सो क्यों नहीं रहे हो? कितनी जोर की पाल की आवाज नहीं सुनाई थी तुझे? नहीं तो छी, किसने पता? आपने कब पता? ये अपनी दुनिया तू में तो कह रही थी मैं भी जगूंगी, अब जग के क्यों नहीं आवाज सुनी? नींद आ गई। हाँ किसने पता? मैंने पता हाँ, नहीं तो और किसने पादा? नहीं पता। तेरे पाद की वजह से हम इधर खिसक गए, शर्म नहीं आती है? मतलब तुम लोग खिसक गए उधर मेरे पास की वजह से? हाँ, अरे गुड, तुम खिसक जाओगे, ये खिसक जाएगा। हाँ? बहुत तुम लोग फूल हो रहे हो जो हवा से उड़ गए तुम लोग। वाह दीदी, वाह दीदी। हाँ, फूल हो हवा से उड़ गए। मैं इधर बैठी हूँ, आप इधर जाना चाहिए, पिछवाड़ा इधर है और तुम लोग इधर रहे हो। भैया पंखे की वजह से पूरा बवंडर बन गया पाद का। अच्छा बात को पकड़ने पड़ गया और तुम उड़ गए। हाँ, वेरी गुड, क्या लॉजिक लगाया है तुमने हमारे। ए सुनो सुनो, डायनासोर के जो ऊपर जो पत्थर गिरा था ना, वो भी आपके पाद की वजह से गिरा था। आपको जेल में डालना चाहिए। हट, ऐसी पदौड़ी बीबी ना मिल जाए ना, वो भी जब तक आपको बुढ़ापे तक ना आ जाए। घर खानदान का अब सब मैं सोई भी नहीं। अब देखती हूँ किसके पास आते, कहाँ से आते हैं, सो जा। कहाँ से आ रहा है, कहाँ से निकल रहा है। अब मैं जगी हूँ, देखती हूँ मैं सोऊंगी ही नहीं। हाँ, मैं तो सो। हाँ, नहीं सो रही मैं।
जिंदगी खराब कर आई नहीं पाते मेरे को, वैसे ही झूठे जानना करे। 10 minutes later. पकड़ लिया साड़ू, पकड़। समझ गई क्या चल रहा, समझ गई मैं क्या चल रहा था। हैं? ये तुम लोगों के मुंह से बात निकल रहा है आया क्यों? और क्या बोल रहे तुमने बात भी मेरी नींद खराब कर रहे हो तुम दोनों मिलकर के। क्यों छोटका बड़का क्यों बोलो मेरे दो अनमोल लोग ओके टाटा बाय बाय फ्रेंड्स, हम प्रैंक कर रहे थे, इसको बता दो कमेंट करके। ठीक है ना फ्रेंड्स, लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट जरूर करना। ओके टाटा बाय बाय। मजा आया थे रात में प्रैंक करने में मेरी नींद खड़े ऐसे क्या क्या डायलॉग बोले तुम लोगों ने सब मुझे याद है। अच्छे से बताओगे तुम लोग बदला लूंगे। हाँ कराया है अब की मैं लूंगी ना बदला, दोनों से लूंगी। ध्यान रखना ऐसा प्रैंक करूंगी ना दुगु एंड डैडी दोनों को देख लेना परेशान जा करूंगी। जा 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 हाँ ठीक है सोना तो मुझे जा जा जा